हेलो दोस्तों, आपने लायर बर्ड का नाम जरूर सुना होगा। लायर बर्ड यह संसार के सबसे खूबसूरत पक्षियों में से एक है। यह पक्षी ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में पाए जाते हैं। यह लायर बर्ड, जिसे वीना पक्षी भी कहा जाता है, यह पक्षी नकल करने में बड़ा ही कुशल होता है। लायर बर्ड में एक ऐसी खूबी है कि यह दूसरे पक्षियों की आवाज़ें, दूसरों के गाने, कुत्ते के भौंकने तथा बच्चों के रोने की आवाज़ की भी नकल कर लेता है। यह ऑस्ट्रेलिया के सबसे प्रसिद्ध देसी पक्षियों में से एक है। अगर वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें।